इसकी फ़िटिंग का तरीका आज मैं आपको इस तरह बताऊंगा कि आपके एक्सेल की जो जरिए हैं वो टूटेंगी नहीं। नंबर की मदद से कोशिश की है कि ये निकल जाए, लेकिन चाइना की ये किट होती है और इसको इस तरह आप घुमाएंगे तो ये निकल जाएगी। इसमें दो साइडों से हमने इसको कटाई किया है और कटाई किया है जरियों तक, ताकि राड के ऊपर भी टक ना लगे और बड़ी आसानी से निकल जाए। और एक्सेल की जरी जो है वो बिल्कुल आप देख सकते हैं, जो प्रेस पे उतरा हुआ एक्सेल है वो इस तरह इसकी जरी टूट जाती है। आप देख सकते हैं हाफ जरियाँ इसकी टूटी हुई हैं। ये प्रेस पे जब उतारते हैं तो इस तरह होता है, और स्लेवर की मदद से लाक अंदर को प्रेस करेंगे तो ऊपर से पुश करेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये बहुत अच्छे तरीके से लाक हो गया है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद खलील कादरी, फैसलाबाद, पाकिस्तान से। दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। जी दोस्तों, आज का ये वीडियो कोरे के CV एक्सेल की किट आवाज़ करने पर है, यानी कि गोडा किट इसकी बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है, तो उस पर ये वीडियो है। और इसकी फ़िटिंग का तरीका आज मैं आपको इस तरह बताऊंगा कि आपके एक्सेल की जो जरिए हैं वो टूटेंगी नहीं, तो आप ख़ुद इसको कर सकते हैं। अभी मैं आपको इसकी आवाज़ भी सुनाता हूँ। अभी यहाँ से इसको हम टर्न करेंगे तो इसकी बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है। दोनों तरफ कटाई करने पर भी आवाज़ है और सीधा चलते हुए भी इसकी आवाज़ आ रही है, यानी कि किट इसकी बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है। तो इस तरह हम इसकी CV एक्सेल की किट हम न्यू फिटिंग करेंगे दोनों, और इसको प्रेस पर जाकर नहीं उतारेंगे, हम खुद उतारेंगे, क्योंकि प्रेस पर जब उतारी जाती है इसकी किट तो इसके लॉक के ऊपर वाली जो जरियाँ होती हैं वो टूट जाती हैं। तो इस तरह एक्सेल ज़ाया हो जाता है, कस्टमर का नुकसान होता है। लेकिन ये हमारे दोस्तों को चाहिए कि ये खुद करें, और एक्सेल भी उससे बच जाता है, क्योंकि चाइना की किट है तो एक्सेल के अंदर लॉक जो है वो जाम हो जाता है, जिस वजह से प्रेस पे इसको जाके उतारते हैं तो एक्सेल की जो जरियाँ होती हैं वो टूट जाती हैं। और ये वॉल स्टार्ट का आप देख सकते हैं, इसका बोल्ट, इसकी नया फिटिंग करेंगे, इसकी चूड़ी ख़राब है। तो ये चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा कि आप खुद कर सकते हैं। थोड़ा सा मेहनत इस पे ज़्यादा हो जाता है, लेकिन काम जेन्युइन हो जाता है और सही होता है। प्रेस पे काम जल्दी हो जाता है, लेकिन राड ज़ाया हो जाता है। 2 दफ़ा अगर किट चेंज हो जाए तो फिर एक्सेल ही चेंज करना पड़ेगा, वो इस्तेमाल के काबिल नहीं रहता। तो आप इस तरह आप फिटिंग करेंगे तो एक्सेल भी सही रहेगा और काम अच्छा हो जाएगा। और मेरी कोशिश होती है कि आपको सही काम दिखा सकूं। दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। बेल आइकन के बटन को ऑन करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लिया करें, ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और मैंने QAN का सिलसिला अभी शुरू कर रहा हूं, और आपका कोई भी सवाल हो तो मेरे वीडियो के नीचे मेंशन करें, तो इंशाल्लाह आपके सवाल अच्छा होगा तो मैं उसको अपने वीडियो में शामिल करूँगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द वो वीडियो आ रही है, जो कि मैं सवाल चूज़ कर रहा हूँ। बहुत सारे दोस्त मोहब्बत कर रहे हैं और सवाल कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह मैं वो बहुत जल्द बना रहा हूँ वीडियो उस पर भी, तो वो भी आप देखेंगे। जी दोस्तों, आपने देखा लेफ़्ट साइड यानी कि पैसेंजर साइड का CV एक्सेल किट आपने देखी है कि इसका बोर्ड भी फटा हुआ था, और ये ड्राइवर साइड का है यानी कि राइट साइड। ये एक्सेल किट भी इसकी चेंज होगी, और ये आप देख सकते हैं ये बाहर आ गया है, और ये दोनों किट न्यू फिटिंग होगी और आपके सामने ही होगी। मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे चेंज हो सकती हैं, और इसके बूट भी साथ इसके चेंज होंगे और बैक साइड वाले भी चेंज होंगे। तो इसको मैंने हैमर की मदद से कोशिश की है कि ये निकल जाए, लेकिन चाइना की ये किट होती है तो इसके अंदर जहाँ पर लॉक ठहरता है वहाँ पर टेपर जो है वो सही नहीं है, टेपर नहीं है, वो स्ट्रेट है उसकी झरी, तो इसलिए लॉक चाइना की किट में अड़ जाता है। तो इसको फिर प्रेस से निकालते हैं तो राड की जो जरी है वो टूट जाती है, तो राड ज़ाया होता है। तो इस तरह आपको थोड़ी सी मेहनत इस पर करनी पड़ेगी। तो आप इसकी जाली को तोड़कर और फिर आप इसको निकाल सकते हैं, और आप देख सकते हैं कि किस तरह इसकी वॉल बेरिंग को एक एक करके निकाल रहा हूँ मैं।
2-3 साइडें आप इसकी तोड़ेंगे तो बाकी बॉल बेयरिंग खुद निकल जाएंगे और किट एक्सल से अलहदा हो जाएगी। और इसको इस तरह आप घुमाएंगे तो ये निकल जाएगी। इसमें ये आप देख सकते हैं किट निकल गई है इसकी, और गोट अभी एक्सल के ऊपर ही है। इस गोट के अंदर होता है लॉक, जो कि चाइना की किट में ऐसा होता है कि वो हैम्बर की मदद से नहीं निकलता, और बाहर इस तरह निकालने से भी बाहर नज़र नहीं आता। इसकी जरी जो जिसमें लॉक फिटिंग होता है वो थोड़ा सा अंदर की तरफ होती है, तो लॉक बाहर नज़र नहीं आता। तो दूसरा CV एक्सल की भी किट उतार ली, आप देख सकते हैं जाली इसके अंदर ही है। और ये देखें ये तोड़ी हुई है, 2-3 जगह से जब तोड़ लेते हैं तो फिर बॉल बेयरिंग निकल जाता है। और जो गोट है वो CV एक्सल के ऊपर ही है फिक्स, क्योंकि लॉक इसमें होता है। तो इसको फिर हम इस तरह इसकी कटाई करेंगे ग्राइंडर की मदद से। 2 टाका हम इसको लगाएंगे और ये गोट 2 हिस्सों में हो जाएगी, और लॉक भी सही रह जाएगा और CV एक्सल की जरियाँ भी बिल्कुल ठीक रह जाएंगी, ये जेन्युइन तरीके से निकल जाएगी। 2 साइडों से हमने इसको कटाई किया है, और कटाई किया है जरियों तक, ताकि राड के ऊपर भी टक ना लगे और बड़ी आसानी से निकल जाए, और एक्सल की जरी जो है वो बिल्कुल ठीक रहेगी। और आप देख सकते हैं जो प्रेस पे उतरा हुआ एक्सल है वो इस तरह इसकी जरी टूट जाती है। आप देख सकते हैं हाफ जरियाँ इसकी टूटी हुई हैं। ये प्रेस पे जब उतारते हैं तो इस तरह होता है। ये आपको दिखाने का मकसद ये है कि आप प्रेस पे उतारेंगे तो इस तरह का एक्सल होता है, जबकि जेन्युइन जो है ये बिल्कुल इस तरह रहता है। जब आप 2 पीस में करके इसको किट उतारेंगे तो एक्सल बिल्कुल इसकी जेन्युइन हालत में रहेगा, इसकी कोई जरी टूटेगी नहीं और लॉक भी सही रहेगा। ये CV एक्सल आप देख सकते हैं बिल्कुल जेन्युइन हालत में है और इसकी कोई जरी नहीं टूटी। और ये है इसकी गोट जो हमने 2 पीस करके और एक्सल बचाया है, और एक्सल की जरियाँ सही रहेंगी तो चलते हुए गाड़ी की गोडा किट जो है वो बाहर नहीं आएगी। और इस तरह के वाक़यात भी कई बार आते हैं कि किस किट फिटिंग करवाई है और एक्सल निकल जाता है, और ये दे सकते हैं। और ये दूसरे CV एक्सल की भी हमने किट उतार ली है, ये 2 पीस करके निकल जाती है और जरियाँ इसकी बच जाती हैं। तो ये है तरीका, थोड़ा सा इसमें मेहनत ज़्यादा होती है दोस्तों, लेकिन काम जेन्युइन हो जाता है। क्योंकि चाइना की किट है तो उसमें जो जरी वो गोट के अंदर लगाते हैं वो जरी नहीं सही, उस वजह से वो लॉक वो अंदर ही ठहर जाता है। और ये ग्रीस हमने लेके आए हैं, और ये इसकी जो अच्छे वाली किट अवेलेबल है इस वक्त, ये किट हम लेके आए हैं 2, और बैक साइड वाले बूट लेके आए हैं। और ये इस तरह एक्सल दोनों एक्सल किट जो हैं ये मुकम्मल हो जाएंगी, बूट भी नए लग जाएंगे और ग्रीस इसकी न्यू फिटिंग होगी, तो ये इंशाल्लाह बहुत अच्छा चल जाएगा। चाइना की किट होती हैं तो इसमें ग्रीस भी आती है, जो किट हम फिट कर रहे हैं उसके लिए ग्रीस आती है साथ, लेकिन फिर भी हम पिछली किट भी हमने फ़िट करनी है तो इसलिए फिर ग्रीस का डब्बा भी हमने ले लिया है। और ये आप किट दे सकते हैं, जो इस वक्त अच्छी किट आ रही है ये उनमें से अच्छी किट है सबसे। इस तरह हमने इसका जो जेन्युइन नाल ग्रीस आती है किट के अंदर, हमने वही फिलिंग करनी है इसमें, और दबा कर करनी है कि किट की साइडों से ग्रीस बाहर आ जाए। ये देखें इस तरह इसको हमने फ़िटिंग करना है। और फिर CV एक्सल के ऊपर लॉक आप न्यू फिटिंग करें, जो किट में के अंदर आता है न्यू लॉक, वो लगाकर फिर इसको स्लीवर की मदद से आप इसको लॉक कर सकते हैं, और ये बहुत अच्छे से लॉक हो जाएगा। और फिर बकाया ग्रीस इसके ऊपर लगा दें, और अगर बूट में थोड़ी सी ग्रीस आपने और ऐड करनी हो तो फिर आप कर सकते हैं, वरना ये भी ग्रीस बहुत होती है। और ये दूसरा CV एक्सल की किट है, उसको भी हमने इसी तरह फिलिंग करना है। और देख सकते हैं कि साइडों से ये पूरा भर कर बाहर आ गई है ग्रीस। और बूट हमने फ़िटिंग कर ली हैं बैक किट के भी और फ्रंट वाली के भी। और इस तरह लॉक आपने जब न्यू फिटिंग करना है तो जरी के ऊपर आपने घुमाकर एक दफ़ा चेक कर लेना है कि कहीं अड़ तो नहीं रहा। लॉक बिल्कुल रवा होना चाहिए जरी के ऊपर, कहीं फंस ना रहा हो। अगर वो अड़ रहा है तो उसको आप रवा करें, बिल्कुल सेट करके फिर आप लगाएं। और स्लीवर की मदद से लॉक अंदर को प्रेस करेंगे तो ऊपर से पुश करेंगे, ये आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे तरीके से लॉक हो गया है। और बकाया ग्रीस इसके ऊपर फिलिंग करें, और अगर बूट के अंदर भी कुछ लगानी हो तो आप लगा सकते हैं, और फिर लॉक इसके बहुत अच्छे तरीके से आप फिटिंग कर सकते हैं।
दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। बेल आइकन के बटन को ऑन करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लिया करें ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो हमारे दूसरा चैनल कार कार्बोरेटर चैनल है, आप उसको भी देख सकते हैं। उस पर कार्बोरेटर की वीडियो आती हैं, आप उसको भी सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेयर करें। और आपके कार्बोरेटर का कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। और आपने कार लैम्बो डोर कराने हों तो अभी मैं किटें अपनी खुद तैयार करता हूं और फिटिंग भी करके देता हूं। तो लैम्बो डोर आपने करानी हो तो मुझसे रब्ता कर सकते हैं। और ये बैक साइड वाली किट आप देख सकते हैं, बिल्कुल ग्रीस में फिलिंग करके तो इसको हम फिटिंग कर रहे हैं, न्यू ग्रीस इसमें लगा रहे हैं। और बूट भी अच्छे वाले हम लेके आए हैं जो कि उम्मीद है कि ये जल्दी ख़राब नहीं होंगे, लेकिन कोशिश करते हैं कि अच्छी चीज़ मिल जाए पैसे देकर भी। तो आजकल के हालात ऐसे हैं कि पैसे देकर भी अच्छी चीज़ नहीं मिलती। तो आप देख सकते हैं कि ये दोनों CV एक्सल मुकम्मल तैयार हो चुके हैं और बूट भी नए लगे हैं और क्लम्प भी फिटिंग कर दी है अच्छे तरीके से। और इसकी फ़िटिंग हो रही है और फिटिंग के दौरान आप इसको ग्रीस का इस्तेमाल ज़रूर करें ताकि हब के अंदर ये एक्सल किट जो है ये जाम ना हो। और अच्छे तरीके से जब हम इसके बोल्ट टाइट करें और हब को ये बहुत अच्छे तरीके से प्रेस कर ले। और बैक साइड पे जो गियर वाली साइड है वहाँ पर सील चलती है, तो उस पर भी थोड़ी सी ग्रीस आप लगा लेंगे तो फिटिंग के दौरान सील कटेगी नहीं और बहुत आसानी से प्रेस हो जाएगी। तो इस तरह दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो मैंने कोशिश की है कि बहुत अच्छे तरीके से आपको दिखा सकूं कि आप इस तरह अगर फिटिंग करेंगे CV एक्सल किट तो आपका जो एक्सल है उसकी जड़ियाँ ख़राब नहीं होंगी, टूटेंगी नहीं। इस पर मेहनत ज़रूर ज़्यादा होती है, टाइम ज़्यादा लग जाता है, लेकिन काम बहुत अच्छा हो जाता है। जी दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी इसका फीडबैक आप ज़रूर दीजिएगा। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।